मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा, come here. Where are you going? Where are you going? कहाँ जा रहे? मास्क है आप, मास्क पहने, मास्क पहने, पहने मास्क कहाँ है आपका? कहाँ है? पहने आप मास्क पहने, हैट पहने, हैट पहने। हेलो फ्रेंड्स। हाँ मास्क है। कहाँ जा रहे? कहाँ जा रहे बेबी? बाय। कहाँ जा रहे? आज तो कैसा फील कर रहे? आज 2 दिन से तो फीवर था। किधर भाग जाऊं उधर से फील करता हूं, किधर भाग जाऊं। कहाँ भागते? जहाँ जाओगे मुझे पाओगे। मैं तो लोग लेके भागना चाहता हूं। नहीं, मैं समझी अकेले भागने की तैयारी है। फैमिली के साथ भागना चाहता हूं। फैमिली के साथ कहाँ? कोई हॉलीडे पे लेके जा रहे हैं हम लोग? किधर जाएंगे, कहाँ जाएंगे, ये सोच रहा हूं। कहाँ देंगे? किधर लेके कहाँ जाएंगे, ये सोच रहा हूं। अच्छा अच्छा। तो आपका फीवर कम है अब? हाँ, किधर कब गया? सर्दी कम है? सर्दी कब गया? पापा के साथ जा रहे पापा के साथ? हाँ मुझे मास्क लगाओ, चलो देंगे, चलो मास्क लगाओ। नो आहिल, आपका नाश्ता हो गया? यस। क्या खाए आज? आज फिर वही नहीं बोलना खाए। ब्रेड बटर। मास्क लगाओ। मैं बोलिए रोज व्लॉग में वही बोलते जा रहे, क्या खाया? बोलते चकोस दूध, चकोस दूध, चकोस दूध। ये तैयारी हो रही है जाने की। मुस्तफा ने हर चीज निकाल दी थी यहाँ की। क्या कर रहा हूं? और ये पिन से पूरा सोफे के ऐसे के तैसे कर रही है मुस्तफा। हाँ, आहिल का शुरू हो गया है वॉचिंग अनदर गेमिंग वीडियोस, राइट? यस। हाँ यस। चलो और अभी पक्का आप पढ़ लो, आज सबक याद कर लो। कल रात में क्यों नहीं सोए? आहिल रात में से चीख मार के उठ गए, डर के। क्यों उठ गए? मैं पूछ रही हूँ, क्या देखे ख्वाब में? कोई तुम्हारे माइनक्राफ्ट के वर्ल्ड में घुस के कुछ तबाही मचा दिया था क्या? हाँ फिर मुझे क्या ला लिए? अले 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 क्या ला लिए? बताओ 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 मम्मा को। अरे पैम्पर ला लिए? अरे ओहो, डायपर्स ला लिए मुशु आप अपने। और क्या लाए बताओ मम्मा को। मुशु मुशु। सो मेरा ऑफिस टाइम स्टार्ट हो गया और मैं अपना ऑफिस वर्क स्टार्ट कर रही हूँ अपने चाय के साथ। तो मिलते हैं हम सब अब ब्रेक के बाद। अम्मा, अरे इतनी बड़ी स्नीज आई आपको? अच्छी अच्छी, इतनी बड़ी स्नीज आई मेरे बाबा को। अभी तो ऑफिस अभी एंड हुआ नहीं है। अरे रे रे रे, कहाँ जा रहे? अब देखिए आहिल अब क्या कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। अभी देख सकते हैं आप लोग आहिल क्या कर रहे हैं। आहिल तुम जब अभी 9:15 हो रहे हैं, अभी मेरा ऑफिस वर्क स्टार्ट है। अभी 15 मिनट्स है अभी ख़त्म होने के लिए। इसके बाद में हम डिनर करेंगे और आगे पकाएंगे। अभी मुस्तफ़ा को देखिए, ही इज़ ऑलवेज एक्सप्लोरिंग माई थिंग्स। आहिल, ओ आहिल, अरबी पढ़ लिया आज? यस। अरे पीछे हटो, कैमरे में अंदर घुस जा रहे। हाँ क्या पढ़े? हो गया सूरा?
मोल साहब डांटे होंगे ना? याद था लेकिन मोल साहब सुनने को तैयार ही नहीं थे। अरे अरे अरे। हाँ थोड़ी गलतियां हुए। अच्छा अच्छा। और अब डिनर करेंगे अपन? यस। थोड़ा 15 मिनट्स के बाद में। आज कुछ भी नहीं करे स्कूल का? नहीं करेंगे। आज एक वर्कशीट एंड कर लो, ठीक है? वाइंड अप करे तो अब क्या टाइम हो रहा? 10 बज गए और अब यहाँ जाने की तैयारी हो रही है ऊपर। तो हम लोग अब जा रहे हैं ऊपर जहाँ पर हमारे फादर इन लॉ रहते हैं और मेरे दादा। ठहरो। चलें। आज का ब्लॉग हम यहीं एंड करते हैं बिकॉज दिस इज द एंड स्लीपिंग टाइम नाउ। प्लीज़ आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। बाय, गुड नाइट ऑल ऑफ यू। गुड नाइट मुशी। गुड नाइट बोलो।